আর 5 মিনিট শুনলাম, আপনারা হিন্দি বুঝতে পারেন তো? হিন্দি ভাষা তো হিন্দুস্তানি, হিন্দি বুঝবেন না তো বাংলা বুঝবেন। আরে কেন, ওম জ্ঞানতিম্রাম্ভস্য জ্ঞানাঞ্জনশলাকয়া চক্ষুরুন্মীলিতম যেন তস্মৈ শ্রীগুরবে নমঃ। গুরবে গৌরচন্দ্রায় রাধিকায় ঈষ্টদালয়ে কৃষ্ণায় কৃষ্ণভক্তায় তদ্ভক্তায় নমো নমঃ। শ্রীকৃষ্ণ চৈতন্য প্রভু নিত্যানন্দ শ্রী অদ্বৈত গদাধর শ্রীবাসাদি গৌর ভক্ত বৃন্দ সব হাত তুলে বলো, বলো হরে কৃষ্ণ। কেউ বলে না, সব ঘুমাতে মনে হচ্ছে। কৃষ্ণ কৃষ্ণ হরে হরে, হরে রাম রাম। আরেকবার জোর করে বলুন তো দেখি। মৃগুপাদ পদ্ম নিতলীলা প্রবিষ্ঠ বিষ্ণুপাদ অষ্টোত্তর শত শ্রী শ্রী শ্রীমদ ভক্তি শ্রী সিদ্ধান্ত গোস্বামী মহারাজ কি চরণ কমল অনন্তপটি সাষ্টাঙ্গ দণ্ডবত প্রণাম করতাম। তৎপশ্চাৎ মৃ শিক্ষা গুরুপাদ পদ্ম নিতলীলা প্রবিষ্ণ বিষ্ণুপাদ অষ্টোত্তর শত শ্রী শ্রী শ্রীমদ ভক্তি বেদান্ত শ্রীল নারায়ণ গোস্বামী মহারাজ কি চরণ সরোজমে শ্রদ্ধা পুষ্পাঞ্জলি অর্পণ করতাম। উপস্থিত শ্রী ভক্তিবেদান্ত সন্ত মহারাজ সমস্ত বৈষ্ণব বৈষ্ণবীকে যথাযোগ্য প্রণাম করতাম। আবি তক এপর্যন্ত আমাদের মহারাজ তিনি বাংলায় বললেন, সব বাংলা বুঝতে পারছেন তো? এই জন্য আমি থোড়া হিন্দি মে আর বাংলা দুট ভাষায় বলতেছি, ঠিক আছে? হামলোক পহলে শ্রবণ কর রে থে, যে পহলা শ্লোক হে নামামিশ্বরম সচিদানন্দ রূপম শ্লোক মে বতা রে গোকুলে ব্রাজমানম যশোদা ভিয়লোকলা ভাবমানম পরামৃষ্টমত্ত তত দ্রুত গোপ্যা। আবি কৃষ্ণ জিস সময় ব্রজ গোপীয়কে ঘর মে যা করকে বড়ি প্যারি প্যারি মিঠি মিঠি ঠাকুর জি লীলা করতে থে। জব লীলা করতে থে উসি সময় ব্রজ গোপীয়া ও লীলা কো দেখ করকে বড়ি প্রসন্ন হতে থে, বড়ি খুশ হয়ে যেতে থে। আবি গোপীয়া সোচ রহি হ্যায় কৃষ্ণ তো হামারি ঘর মে আকর কে লীলা করতে, হাম তো বড়ি খুশ হতে দেখ করকে, লেকিন মৈয়া কো ইয়ে বাত পতা নাই চলতা। ইসলিয়ে যে মৈয়া কো পাস মে যে শিকায়ত করতে থে না, ও শিকায়ত করনে কে লিয়ে নাই, মৈয়া কো ভি ইয়ে লীলা পতা চলে তুমারি যে গোপাল কৃষ্ণ ও হামারি ঘর মে আকর কে ইতনে যে সুন্দর সুন্দর লীলা কর রে হ্যায় ও বাহানা বনা করকে আকর কে উনকো শিকায়ত কি বাহানা সে উনকো বতায়া করতে থি। হ্যাঁ, এক সময় পর কুছ ব্রজ গোপিয়া আই আকর কে বলে মৈয়া লগতা হ্যায় হামকো তো ইয়ে ব্রজ ছোড় করকে অর কিসি গাঁও মে জানা পড়েগা। বলে কাহা বাত হ্যায়, বলে কাহা বাত মতলব গিয়া, তেরে গোপাল আকর কে হামারি ঘর মে মক্খন চোরি করতা হ্যায়। বলে হামারি ঘর মে কিয়া কিস চিজ কি কমি জো কি তুমারি ঘর মে মক্খন চোরি করতা হ্যায়। ইসলিয়ে মৈয়া বলে এক কাম করো, মেরে জো লালা হ্যায় ও অন্ধকার কো বহুত ডরতা হ্যায়, অন্ধকার মে রখ লো ফির লালা জায়েগা নাই। বলে মৈয়া হামনে সো করকে ভি দেখ লিয়া। বলে ফির, বলে তুম জো লালা কা শরীর মে জো সুন্দর সুন্দর অলকার অলংকার পহনাতি হো ও জব অন্দর মে প্রবেশ করতা হ্যায় না, ও আপনি আপ উজলা হো জাতা হ্যায়, আপনি আপ আলোক হো জাতা হ্যায়। বলে ফির লালা কে শরীর সে অলংকার উতার, বলে তেরি কসম হাত মত লগাই। ওপরে ফির বলে তুমারি লালা কে জো নখ হ্যায় ও নখ মে ইতনে প্রকাশ হ্যায় ও অন্দর মে প্রবেশ করতে হি আপনি আপ ঘর উজলা হো জাতা হ্যায়। মৈয়া বলি এক কাম করিও, মেরে লালা ছোটো সো
इसलिए छिक्के के ऊपर में मक्खन रखा करो। फिर लाला का हाथ नहीं पहुंचेगा, बोले मैया हमने सो भी करके देख लिया। बोले क्यों? बोले घर में कोई सीढ़ी ना झीना बना करके रखे हो। बोले बनाने का जरूरत नहीं, परमात्मा ने तेरे लाला को इतने दिमागदार बनाया, वो खुद सीढ़ी बना ही लेता है। बोले कैसे? बोले बलदेव प्रभु थोड़े मोटो सो है, हैं थोड़ी मोटा, इसलिए बलदेव प्रभु को नीचे बैठा देते हैं, उसको ऊपर में श्रीदाम, उसको ऊपर मधुमंगल, बास खुद ऊपर चढ़ करके सारे को सारे उतार कर खा लेता है। मैया बोली एक काम करियो, जो मटकी का नीचे मत रखना और ऊपर मत रखना, जो माल है ना वो बीच में रखना। बोले मैया वो भी हम करके देख लिया। बोले फिर पहले तो मिट्टी की पात्र होती थी ना, जिसमें माल होगा ना वो गीला गीला दिखेगा, जिसमें मक्खन होगा, जिसमें दही होगी और जिसमें है वो तो गीली गीली दिखेगी, उसको पता चलता भैया माल इसी में ही। और वो डंडा लेकर जाते हैं और ऐसे ऐसे मारते हैं, और जिसमें माल हो ना वो आवाज नहीं होगी, और जिसमें माल नहीं वो ठन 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 ठन, बस उससे पता चलता है। फिर तो उसको फोड़ करके एक बूंद भी नीचे गिरने नहीं, सबके सब सटका लेते हैं, सबके सब पी लेते हैं। मैया बोली एक काम करियो, मेरे लाला जितने मक्खन खाता है ना मेरे से डबल डबल ले जा, मेरे घर से डबल डबल ले जाए करो। बोले मैया तेरी आशीर्वाद से घर में किसी चीज की कमी नहीं, इसलिए ऐसे ऐसे बोल करके जाती थी। एक समय एक गोपी सोच रही है, आज मैं कन्या को पकड़ कर रखूंगी। बोले क्यों? बोले कृष्ण आते तो है, हैं, लेकिन एक झलक दर्शन देकर फिर भाग जाते हैं। आज कृष्ण को मैं घर में बांध करके रखूंगी, फिर पास में बैठ करके ना खूब निहारती रहूंगी, खूब जी भर करके कृष्ण को मैं दर्शन करूंगी। वो गोपी एकदम घर की कोने में बैठी गई और मटकी में बड़ी सुंदर सुंदर दही को है एकदम नई नई मटकी में, ठाकुर जी के लिए ना नई नई मटकी में धर दी। इतने में कृष्ण आए, आगे देखे पीछे देखे इधर देखे उधर देखे, कोई तो नहीं, बिल्ली जैसे धीरे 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 अंदर में प्रवेश किया। और प्रवेश करके और जब मक्खन खाने लग गया ना, वो तरखी थी कृष्ण के लिए, जब उन्होंने मक्खन खा लिया इतने में कृष्ण झट ये गोपी झट पकड़ ली। बोले आज कहाँ जाओगे? मैया मानती नहीं आ तेरे को, मैं बांध करके रखूंगी। कृष्ण बोले गोपी आज छोड़ दे, कल से नहीं आऊंगा, मैं तो सोच रहा था अपना घर में ही खा रहा था। बोले अपना घर में खा रहा था, चलो अभी मजा चका था, तेरे को बांधूंगी, रख ये पिलर के ऊपर हाथ रख। कृष्ण पिलर के ऊपर हाथ रखे और अपना चोटी से रिबन होता है ना, है उसने निकाले, निकाल करके जब उन्हें बांधने के लिए जाती है, वो तो कृष्ण का हाथ मक्खन से भी ज्यादा कोमल, वो बंधने में नहीं आए, खिसक जाए, बारंबार खिसक जाए। इतने में कृष्ण कहता है गोपी तू कभी जिंदगी में बंधी गई कि नहीं? बोले नहीं। बोले खुद जब बंधी नहीं जाओगे दूसरों को बांधोगे कैसे? बोले लाला क्या तेरे को बांधना आता है? बोले और क्या? बोले सिखा दे। बोले रख खंबे के ऊपर हाथ रखा भी सिखाता। बस वो गोपी हाथ रखी, उन्होंने एक लपेटे दो लपेटे, एक गांठ दो गांठ और गुण गांठ अच्छे तरह से बांध दिए। बोले मैया बोले लाला तेरे को तो बड़े सुंदर बांधना आ गए। बोले और क्या? तेरी बात छोड़ दे, मैं तो अपना प्रेम से बड़े बड़े ज्ञानी योगी और बड़े बड़े ब्रह्म ज्ञानी को भी मैंने अपना प्रेम में बांध देता हूँ। बोले लाला खोल दे। बोले मैया मैंने तो खोलना कभी सिखा ही नहीं, सबको बांधना ही सिखाई। बस उन्होंने अंगूठा दिखाया वहां से भाग गए। ऐसे ही एक गोपी रोज रोज बोलती है, मैया कहती है मैं नहीं मानती हूँ, मेरे को लाल हाथों से पकड़ करके दिखा दो, रंगे हाथों से पकड़ करके दिखा दो। बोले ठीक है कल मैं दिखाऊंगी। इतने में वो गोपी गई थी यमुना में पानी भरने के लिए, जब पानी भर कर आई ना देखा कृष्ण घर में बैठ करके मखन आरोग रहे हैं, मखन खा रहे थे। बोले ये कृष्ण को ले जाओ, पता नहीं कहाँ से फिर ले जाओ तो कहीं भाग जाता है, नहीं तो रूप बदला देता है। बोले मैं मैया को तो बुला करके दिखाऊंगी। झट दरवाजा बंद कर दी, बंद करके उसमें ताला लगा दी और चाबी गाठी को लेकर के मैया को पास में शिकायत करने के लिए आई। आई तो उन्होंने देखा घर में कृष्ण कुछ बदमाशी कर रहे थे, उल्टा पुल्टा कर रहे थे। देखा मैया ने कृष्ण को घर में बांध करके रखा। बोले
एक कृष्ण तो वहां एक कृष्ण यहाँ, क्या ब्रज में दो दो कृष्ण हो गए हैं? अभी ये आश्चर्य बात उन्होंने दूसरे गोपी को बताने के लिए जब गई, देखा वो गोपी अपना घर में कृष्ण को मक्खन खिलाते हुए, बोले एक कृष्ण यहाँ एक कृष्ण हुआ एक कृष्ण, मतलब ब्रज में तीन तीन कृष्ण। अभी जब दूसरे गोपी को पास में गई ना, देखा उसको बच्चे को साथ में खेलते हुए। जब उन्हें तीसरी घर में गए, देखा वहां पर है वो कृष्ण तो अलग लीला कर, जिस जिस घर में कृष्ण गोपी गई, हर घर में कृष्ण को उन्होंने अलग अलग रूप में लीला करते हुए देखा। इसको तो देख करके गोपी वहीं पर बेहोश हो, बोले मैं क्या देख रही हूँ, हर घर घर में ही कृष्ण है। इतने में घर घर में कृष्ण को देख करके जो उसकी होश आई ना, कृष्ण कहते हैं गोपी ये मत समझो मैं केवल तुम्हारी घर में आकर के मक्खन चोरी करता हूँ, ऐसे नहीं गोपी, कि जितने ब्रज गोपियां हैं ना प्रेम से मेरे को बड़ी प्यार से बुलाते हैं, हैं? बोले आज मेरे अंगना में आयो नंदलाल आयो गोपाल दर्शन के प्यासी को आज मेरे अंगना में आयो नंदलाल आयो गोपाल दर्शन के प्यासी को चरिया बोले तुम लोग इतने प्रेम से मेरे को बुलाते हो, इतने प्यार से मेरे को मक्खन खिलाते हो, मैं क्या तुम्हारे नहीं आऊंगा? इसलिए इतने में इसलिए ऐसे ऐसे कृष्ण अद्भुत अद्भुत कृष्ण बड़े सुंदर सुंदर मक्खन चोरी करते थे। इसलिए मैया यशोदा ने सोचा लगता है मेरे घर का मक्खन खट्टा होता होगा, गोपियों के घर का मक्खन मीठा होता होगा, मैं स्वयं आज मैं मक्खन मैं स्वयं बनाऊंगी। कहते मैया यशोदा के पास में कहते 9 लाख गैया थी, लेकिन कहते 8-9 विशेष गैया थी जिनका जो कान है ना श्याम रंग का हो, जो गैया की कान केवल श्याम रंग का काला रंग का होना कहते उसको कहते पद्म गंधा गावी, जिनका दूध से कमल फूल का खुशबू निकलता है, हैं? इसलिए मैया स्वयं अपना हाथों से निकाल। यहाँ पर श्री सुखदेव गोस्वामी परीक्षित को कह रहे हैं, बोले जो प्रेम है ना, कोई कोई व्यक्ति कहते हैं हम भगवान को प्रेम करते, बोले कैसे? बोले मन मन में प्रेम करते, बोले मन मन में खाओ ना। हम कहीं गए थे, मैंने कहा भाई हरिनाम करो, बोले सब मन मन में करते हैं, बिल्कुल मन मन में खाते भी नहीं है, सारा दुनिया तो ऊपर से करते हो भजन कर समय, बोलेगा मन मन में करते हैं मन मन। इसलिए जो प्रेम है, जैसे बच्चे को कोई मैया प्रेम करती है और मन मन में करती ना, ऊपर से करती है, उसके लिए खिलाएगी पिलाएगी कपड़ा धोएगी प्रेस करेगी, करती है लेकिन मैया सब कुछ करती है। इसलिए जो प्रेम है ना, कभी ये अंदर में कभी ये प्रेम नहीं रहती है, जिसको हम प्रेम करते हैं वो बाहर निकल कर आता है, वो प्रेम बाहर निकल कर आता है, कोशिश करता है उसको खुश करने के लिए। कि लड़का जब लड़की को प्रेम करता है जी जान लगा कर कैसे खुश करे उसके लिए प्रचेष्टा करता। इसलिए यहाँ पर कह रहे हैं कहाँ मैया यशोदा कहाँ रानी, नंद राजा का पत्नी रानी, रानी है ना नंद रानी है, लेकिन वो रानी हो करके कृष्ण को प्रसन्नता करने के लिए उन्होंने क्या कर रहे हैं, स्वयं अपना हाथों से, जितने नौकरानी थे बोले लगता है इन लोगों को मक्खन बनाना ठीक से नहीं आती है, इसलिए मेरे घर का मक्खन खट्टा होता है और होता गोपियों घर का मक्खन मीठा होता होगा, इसलिए मेरे लाला अपना घर की मक्खन छोड़ करके बाहर की मक्खन खाता है, इसलिए मैं स्वयं अपना हाथों से ही मैं यहाँ पर बनाऊंगी। मतलब यहाँ प्रेम की पराकाष्ठा को दिखाते हैं, प्रेम कहाँ तक जा सकती है और प्रेम होने पर हम क्या नहीं कर सकते। इसलिए यहाँ पर नंदरानी स्वयं अपने हाथों से दूध को निकाले, दूध को निकाल करके उन्होंने स्वयं गर्म की अच्छे तरह से। कभी दूध गर्म किए हो? गैया का दूध अगर हो, अगर बढ़िया से गर्म करना, हमारे उड़ीसा में कहते बसा दही, बसा दही जानते हो? हमारे उड़ीसा में वो कंडे के ऊपर रख लेते दही को, कंडे के ऊपर रखने पर क्या वो गर्म होते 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 ना इतने लाल और इतनी मोटा, उसके ऊपर मलाई बैठ जाती है, मलाई बैठ जाती है।
फिर वो जो दूध का जो दही मठा है ना, हे उसका जो मक्खन क्या सुगंधी। और मक्खन कैसे, अगर दो तीन दिन, आप लोगों तो कभी मक्खन निकाल नहीं, हमारे मेरी भैया भी निकालती थी, अगर दो तीन दिन अगर उसको मलाई को जमा करके करोगे ना, वो मक्खन में खट्टा होगा। लेकिन अगर आज मक्खन को जमाओ, फिर कल सवेरे सवेरे अगर उसको मक्खन निकालोगे ना, वो मक्खन बहुत ही मीठा होता है, हैं? वो बहुत ज्यादा मीठा होता है। इसलिए मैया ने अपना हाथों से गर्म करके एकदम लाल करके उन्होंने रख दिए, और दूसरे दिन एकदम सवेरे सवेरे उठ करके, क्योंकि जब गर्मी हो जाए ना, वो मक्खन बहुत कोमल, अब लोग खाए नहीं, अभी तो दुकान में जो मक्खन वही लोग खाते हो, लेकिन हाथों से अब मंथन करके जो मक्खन होता है बहुत कोमल, इतनी मुलायम होता है वो मक्खन, बड़ा मुलायम। इसलिए मैया ने एकदम सवेरे सवेरे उठ करके मैया अपना हाथों से स्वयं मंथन कर रही थी, और मंथन करते हुए बोले, जानी जानी है गीतानी तद्वाल चरिता निच दधि निर्मंथन काले गायंती तान गायत। कहते यहाँ पर मैया जसोदा क्या कर रही थी, अभी तक कृष्ण जन्म से लेकर के अभी तक जो लीला की है, जो कवियों ने बड़ी सुंदर सुंदर पद बद्ध करके उन्होंने कवियों ने जो बनाया उसको, और दूसरी है मैया स्वयं खुद भी कुछ भजन बनाए, कहीं बनाए आप लोग ने नहीं, इसलिए घर में खुद मैया जसोदा खुद कृष्ण ऐसे किया, कृष्ण जन्म हुए, कृष्ण मटकी फोड़े, वो जो अभी तक जो मन मन में वो जो देखी है उसको क्या करती हैं, उसको मैया जसोदा गा रही हैं, और इधर गा रही हैं और इधर दधि मंथन कर रहे हैं। इसलिए हर माताओं को शिक्षा देती हैं मैया जसोदा, हाथों में तो काम सेवा और मुंह में नाम, हाथों में काम और मुंह में नाम करनी चाहिए, सबको शिक्षा देते हैं। इसलिए जब कीर्तन कर रही थी, हाथ में जो चूड़ियां पहन रखी थी, वो चूड़िया की झनझन आवाज हो रही थी, मतलब जैसे हम करताल बजाते हैं ना, करताल की आवाज, जो रई की जो घर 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 शब्द हो रही थी, मानो ये मृदंग का काम कर रहा था, है मृदंग काम। और इधर मैया जसोदा कीर्तन कर रही है, इसलिए कहते आप देखना जो मृदंग है ये कौन है, ये बलदेव ब्रह्म, ये कौन है बलदेव ब्रह्म, उसमें देखना एक शब्द निकलती है, धिक्तांग धिक्तांग धिक्तांग, है इसमें आवाज, मतलब ये बलदेव ब्रह्म गुरु जी, ये गुरु जी हमें क्या सिखा देते, बोले धिक्तांग, तांग मतलब उसको धिकार है, बोले किसको, बोले जिसको भगवान ने ये मानव शरीर दिया, लेकिन ये मानव शरीर पा करके जो भगवान की भजन नहीं करते हैं, धिक्तांग धिक्तांग धिक्तांग, है उसको जीवन को धिकार है। इधर मैया जसोदा दधि मंथन कर रही, कीर्तन कर रहे, धिक्तांग शब्द आ रही, उधर कृष्ण सो रहे थे तो कृष्ण का नींद खुल गई, हैं? बोले नींद क्यों खुल गई, बोले कारण है, यहाँ शिक्षा देते हैं कृष्ण, अगर कोई व्यक्ति अपना हाथों से सेवा करे और मुंह में ठाकुर का नाम करे ना, फिर ठाकुर जी रह नहीं सकते, भगवान को आना पड़ेगा, हैं? उनको भगवान को आना पड़ेगा। इसलिए कृष्ण कहते मत भक्ता जत्र गायति तत्र तिष्ठामि नारद, जहाँ मेरे भक्त मेरे कीर्तन करते मैं वहीं रहता हूँ। इसलिए कृष्ण नींद खुल गई, अब देखना बच्चों का नींद खोलते ही पहले देखते मैया है कि नहीं, कृष्ण आंख बंद हुई ऐसे ऐसे देख रहे मैया, देखो मैया नहीं, बोले मैया कहाँ चली गई, मेरे को भूख लग रहा है और मैया छोड़कर कहाँ चली गई। फिर देखा दधि मंथन कर रही थी, पलक से पेट के सहारा से उतरे और आकर के पीछे से मैया को पकड़ लिया ऐसे, बोले मैया मैया मेरे को दूध पिला दे, मेरे को भूख लग रहा है। मैया बोले देख लाला, तेरे को दूध भी पिला दूंगी, तेरे को मक्खन खिला दूंगी, लेकिन थोड़ी देर रुक जा, क्योंकि अगर सूर्य उदय हो जाएंगे ना, उन पर गर्मी हो जाता है, गर्मी होने पर मक्खन बड़ा कोमल होता है, फेर तो निकलेगा। इसलिए आप लोग देखना जैसे दही जमाते हो उसमें बर्फ डाल करके ठंडा पानी डाल के करते ना, है उस समय तो फ्रिज था नहीं, इसलिए उस समय में क्या सवेरे सवेरे उसको मंथन कर लेती थी। इसलिए दोनों कृष्ण बोले अभी मेरे को भूख लग रहा है, मैया कहते बाद में दूध पिलाएगी, इतने में बोले मैया की काम को बंद कर देनी चाहिए, इतने में सामने घूम करके आए और जोर से उन्होंने राई को पकड़ लिया, बोले मैया के काम बंद कर देनी चाहिए। मैया बोले बड़ा भैया तो बड़ा दुनिया का दिमागदार है, ये तो बड़ा चतुर है, मेरे दधि मंथन ही बंद कर दिया। फिर मैया ने कृष्ण को
अपना गोद में लेकर कपड़े से ढक करके कृष्ण को स्तन पिला रही थी। जब स्तन पिला रही थी, जब माताएं बच्चों को स्तन पान कराए ना, माता को भी आनंद और भगवान कृष्ण बच्चे को भी, दोनों को ही आनंद होता है, हैं? लेकिन आज किसको स्तन पान करा रही है? अनंत कोटि विश्व ब्रह्मांड को, विश्व ब्रह्मांड को जो खिलाने वाले मैया, उसको आज उनको खिला रही है। मैया को तो स्तन पान करते समय उनकी रोम रोम खिल रहा था, आंखों से आंसुओं की झरी बह रही थी, और उसी समय मैया कृष्ण को बारंबार चुंबन कर रही थी। जब चुंबन कर रही थी, उधर उनने चूल्हे में भी दूध को गर्म करके करने के लिए चूल्हे में भी बैठा रखी थी। अभी वो जो दूध है ना, सोच रहे लगता है मेरे जीवन तो बेकार है। बोले क्यों? बोले मैया की स्तन में इतने दूध है कि जिसको हम खीर समुद्र कहते हैं, वो पूरा के पूरा खीर समुद्र उसमें समा जाएगा, इतने दूध उसमें मैया की स्तन में। कहते ये जितने पृथ्वी में माताएं हैं ना, इनकी स्तन में जो दूध, ये दूध कहाँ से आता है? अब लोग क्या खाते हो? रोटी खाते हो ना, रोटी रोटी से कभी दूध बन सकती है? गैया क्या खाती है? घास। घास को जितना पीसो, आप बताओ घास से कभी दूध निकल सकती है? घास से कभी दूध निकल सकती है? हाँ। कहते जितने सारे दूध कहाँ से आती है? इसलिए हमारे टीकाकार कहते हैं कि जो माँ यशोदा है ना, जगत का माँ, माँ यशोदा, कहते उनकी स्तन से ही ये सारे दूध, उनकी स्तन से ही आती हैं, मैया यशोदा की स्तन से। इसलिए बोले इनकी संपूर्ण खीर समुद्र इनके स्तन में समाया हुआ, और कृष्ण का पेट था छोटा मोटा हो ही नहीं, अनंत कोटि विश्व ब्रह्मांड जिनका पेट में, इसका मतलब कृष्ण का पेट भी भरने वाले नहीं और मैया का स्तन भी खत्म होने वाले नहीं। और लगता है मेरा जो जीवन है, लगता है कृष्ण सेवा में मैं लग नहीं पाऊंगा। इसलिए नरोत्तम दास ठाकुर कहते हैं कि सेवा अच्छाए प्राण किसो का लागे नरोत्तम दास के इसलिए श्री नरोत्तम दास ठाकुर कहते हैं अगर ये जीवन को हम कृष्ण सेवा में नहीं लगा पाएंगे, क्या करेंगे? इस शरीर को हम अग्नि में विसर्जन कर देंगे, इस शरीर को हम धारण नहीं करेंगे, शरीर हम त्याग दे देंगे। इसलिए ये दूध उफन उफन करके गिर रहा था। बोले क्यों? बोले कृष्ण सेवा में अगर लग नहीं पाऊंगा तो इससे बढ़िया अग्नि में ही अपना प्राण को विसर्जन दे दो। लेकिन मैया बड़ी दयालु, इसलिए इनका नाम यशोदा। यशोदा मतलब क्या है? सबको जो जस देती है, इसलिए इनका नाम यशोदा। इसलिए मैया बोली दूध उफन कर गिरना नहीं, रुक जा रुक जा, तेरे को भी मैं कृष्ण सेवा में तेरे को भी मैं लगाऊंगी। बोले कन्हैया लाला थोड़ा गोद से उतर जा, ये दूध उफन रहा है। बोले क्या? गोद से उतर जा, अभी मेरा आधा पेट ही नहीं भरा। बोले गोद से उतर जा, पूरा दूध पिला करके ही मेरे के जाया कर। मैया सोच रही है इधर दूध भी उफन रहा है और उधर पूत भी उफन रहा है, दोनों ही उफन रहा है। बुझते बात तो यदि दूध उतला छे, यदि गोपाला उतला छे, এখন কি করতে হবে আমাকে? প্রথমে কি করতে হবে? দুধটাকে রক্ষা করতে হবে। বলে কেন? বলে আমার স্তনের মধ্যে যে দুধ আছে না, ওইটা তো গোপালকে যখন ইচ্ছা তখন খাওয়াতে পারবো, কিন্তু ওই যে দুধ যদি উতলিয়ে পড়ে যায়, বলে ছেলেদের অমঙ্গল হয় যদি দুধ উতলিয়ে পড়ে যায় না, এটা ভালো লক্ষণ নয়। বুঝতে পারছেন তো কি হবে? ছেলের অমঙ্গল হবে। হ্যাঁ, অতএ প্রথমে দুধটাকে রক্ষা করতে হবে। কেননা দুধ যদি উতলিয়ে পড়ে যায় দেখবেন ওর মধ্যে আর মলাই হবে না, আর মলাই না হলে আর মাখন হবে না, আর মাখন না হলে গোপাল কি কি খাওয়া হবে? এই জন্য কি করতে হবে? প্রথমে আমাকে দুধটাকে রক্ষা করতে হবে। গোপাল নেমে যা বলে একদম নামবো না, যেরকম বাদর দেখবেন না ওর মাকে জড়িয়ে জোর করে ধর থাকে, আর মা এখান থেকে ওখানে লাভ দিয়ে এ গোপাল কি করছে, জোর করে মাকে জড়িয়ে ধরছে। বলে না আমাকে আর কোল থেকে নামবো না, আমাকে দুধ পুরা পেট ভরে খাওয়ে তবে তুমি যাও। এই এখন মা যশোদা কি করছে? কৃষ্ণকে ধরে জোর করে বসিয়ে দিচ্ছে। বলে বসবে না, চুপ করে বস যা। হ্যাঁ, কৃষ্ণ যখন ছয় দিনের ছিল, পুতনার মতো
ব্যক্তি কৃষ্ণকে ছুড়াতে পারল না, কিন্তু আজকে মা যশোদা কি করছে, এই কৃষ্ণ কত বড় হয়ে গেছে, এখন 3 বছরে হয়ে গেছে, এখানে গোপাল এখন আর জোর করে বসিয়ে দিয়েছে, আর কৃষ্ণের সব শক্তি ভক্তি শেষ। ওইখানে কৃষ্ণ কান্না করতে আরম্ভ করেছে, হ্যাঁ কান্নাকাটি করতে আরম্ভ করেছে, এই জন্যে যেন কান্নাকাটি করতে আরম্ভ করে, যেখানে ছেলেদের যখন রাগ আসে না, এ মাথায় যা আসে তা করে, ফেলাফেলি করে দিয়ে কিনি বাচ্চা, তোমাদের বাচ্চা করেছে বাড়িতে, যখন রাগ আসে মাথার মধ্যে রাগ আসে, যা পায় সেটা ফেলাফেলি করে দিয়ে গোপাল কি করছে, এ বলছে তুমি আর কত দুধ রক্ষা করবে, আমি তোমাকে দেখাচ্ছি মজা চাকাবো। এই যে হাড়িটা ছিল না, বড় হাড়ি ছিল, বলে এই হাড়িটাকে ধরে ফেলে দেবো। আর গোপাল দাঁড়িয়ে চেষ্টা তো করছে, হিলাবার জন্য আর হিলছে না, কিছু তো হিলছে না, হ্যাঁ বলে করবোটা কি, এই হাড়িটা আর হিলছে না, ওখানে পড়েছিল নোড়া, হ্যাঁ নোড়া তো জানতো সিলবাটা, এ উঠিয়েছে উঠিয়ে মেরেছে, তাকে ওই হাড়িটাকে মেরেছে, আর মেরেছে তো সংসার ভেঙে গেছে, আর হয়ে গেছিল ওই ঘোল হয়ে গেছিল, হ্যাঁ আর ঘোলটা বেরোতে আরম্ভ করছে। এই কৃষ্ণ খুশি, আর কত বড় কাজ করছি, হাড়ি ভেঙে দিয়েছি আর নাচানাচি করছে, খুব বড় কাজ করে দিয়েছি, হাড়ি ভেঙে দিয়েছি। যখন সব ঘোল ঘোল বেরিয়ে গেছে না, এখানে কৃষ্ণ চিন্তা করছে, মা যদি এসে দেখে হাড়ি ভেঙে দিয়েছি, আর একটা লাঠি নিচে পড়বে না, সব পিঠের উপর পড়বে, হ্যাঁ এখন আর কি করি। আর ওখান থেকে কৃষ্ণ ছুটে পালিয়েছে, কোথায় দ্বিতীয় ঘরে গিয়েছে, আর দ্বিতীয় ঘরে গিয়ে মাখনগুলো নামিয়ে বাস নিজে কি খাবে, ও বান্দর আর কাকদের খাওয়াচ্ছে, বলে কেন, বলে রামলীলাতে এই বান্দর গুদের আমি কিছু খাওয়াইনি, ওরা নিজে থেকে জঙ্গল থেকে সংগ্রহ করে ফলমূল খেত, আমার জন্য যুদ্ধ করত, হ্যাঁ এতে এই যে কাক, এগুলো কাক ভুসুন্ডির বংশধর, যিনি সব সময় নীলগিরি পর্বত উপরে সব সময় যিনি ভগবানের কথা শোনায়, এতে তিনি কথা তো শোনায়, তাকে আমি কিছু খাওয়াইনি, এই জন্য আসো তোমাদের ননী খাওয়া, আসে দিয়ে তাদের কৃষ্ণ ননী খাওয়াচ্ছে। এখানে শিক্ষা দিচ্ছেন, যদি কেউ কৃষ্ণ কীর্তন করে না, খুব মিষ্টি খেতে পাওয়া যায়, আমরা তো বাড়িতে বাড়িতে যাই, এ আমাদের মিষ্টি খাওয়া কে সুগার করে দিয়েছে, হ্যাঁ আমাদের খুব মিষ্টি খাওয়ায়, বুঝতে পারছেন তো, এই জন্যে ভগবান তাদেরকে তিনি খাওয়াচ্ছে। এখানে মা যশোদা এখানে এসেছে, খুঁজছে গোপাল গেল তো, ও দুষ্টতা গেল কোথায়, হ্যাঁ এই হাড়িটা আমার শাশুড়ি সময় থেকে হাড়িটা ছিল, আগে তো পিতল ছিল না আর সিলভার ছিল না, তখন হাড়ি মাটি হাড়ি দিয়ে সমস্ত কাজ হতো, হ্যাঁ মাটি পাত্র দিয়ে, আপনারা ব্যবহার করেছেন না মাটি পাত্র, করেননি আপনারা, হ্যাঁ আমি তো আমাদের গ্রামে সব যখন আমি ছিলাম, ওই সে মাটি পাত্রে সব রান্না হতো, ওই মাটি পাত্রে যদি দধি মন্থন করে না কি হয়, ওর ওই যে হাড়িটা ধীরে ধীরে ওই ঘিটা না খেয়ে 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 এত মজবুত হয়ে যায় না, পড়লেও বাঁধবে না, বলে এ শাশুড়ির সময় থেকে হাড়িটা ছিল, হ্যাঁ কত ঘি খেয়ে খেয়ে মজবুত হয়ে গেছিল, গোপাল ভেঙে দিয়েছে, ইয়ে দুষ্ট অন্য বাড়িতেও বদমাশ দুষ্টাম করে, নিজের বাড়িতেও দুষ্টাম করছে, ও গেল কোথায়, ওকে খুঁজতে হবে। কিন্তু চোর যখন চোরি করকে যাতা হয় না, ও কুছ না কুছ নিশান ছোড় করকে যাতা হয়, ও CID উসকো পকড় লেতে হ্যাঁ। কৃষ্ণ তো সবসে বড়ে চোর হে, ইনকে জেসে বড়ে চোর তো জগৎ মে কোই নহীঁ, ইসলিয়ে কহতে চৌরাগ্রগণম পুরুষম নমামি, সবসে বড়ে চোর কৃষ্ণ হ্যাঁ, লেকিন চোর হোনে পর ভি উননে কুছ চিহ্ন ছোড় গে, কুছ নিশান ছোড় কর গে, অভি মৈয়া যশোদা ঢুঁড় রহি, গয়া তো গয়া কাহ হ্যাঁ, কেসে পকড়তি হ্যাঁ, ক্যুঁ পকড়তি হ্যাঁ, কেসে বাঁধতি হ্যাঁ, ফির হম কল শুনগে, কালকে শুনবো আমরা গোপালকে মা যশোমত কি করে বাঁধলো, কৃষ্ণকে কি করে ধরলো, তাকে বাঁধলো কি করে, কি করলো, কালকে আমরা কালকে শুনবো, ঠিক আছে। নিতাই গৌর প্রেমানন্দে হরি হরি বল, কালকে কোথায় পরিক্রমা আছে।